निहारी भी लोग खाते हैं ना। आप जाओ ये जो बड़े मशहूर होटल है निहारियों के, उनमें मैंने कुछ लोगों को देखा है रोटी को ना यूं करके खा रहे हैं, यूं दबो के खा रहे हैं। इनके बारे में मुझे एक शेर याद आता है, जो जरा सी पी के बहक गया उसे मैं कदे से निकाल दो, यहाँ अहले ज़र्फ का काम है, यहाँ तंग नजर का गुजर नहीं। ये निहारी खाने के काबिल नहीं है, इनको निकाल दो यहाँ से। निहारी भी जब होती है गरम गरम निहारी, उसमें डुबो डुबो के हाथ पहले साबुन से धो लो अच्छी तरीके से, तो सामने वाले को खिलाती है। फिर नाखून भी कटे हुए होने चाहिए, उनमें मैल ना घुसा हो। उसके बाद जब तक उसमें लुकमा डुबो डुबो के पूरा ऐसे भर के नहीं खाओ, मजा नहीं आता।